हेलो फ्रेंड्स, आर्विक इंस्टेंट घरेलू नुस्खे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि यदि आपकी छाती में बलगम जमा हुआ है तो आप कैसे बहुत ही आसान घरेलू तरीके से उसे निकाल सकते हैं। आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फ्रेंड्स, अगर बलगम आपके गले और छाती में जमा हुआ है, आप बार बार बीमार पड़ते हैं, आपको बार बार जुकाम खांसी की शिकायत होती है, तो सबसे पहले आप अपनी छाती में जमा हुए बलगम का उपचार करें। बाकी समस्याएं खुद ही ठीक हो जाएंगी। आज जो नुस्खा मैं आपको बताऊंगी वह बहुत ही सिंपल है। उसे आप एक बार बनाकर पूरे सप्ताह तक प्रयोग कर सकते हैं। इसके लिए आप तेज पत्ता लें। अक्सर इसका प्रयोग घरों में सब्जी चावल में किया जाता है, जो उनके स्वाद को बढ़ाता है। आप केवल 5-6 तेज पत्ते तोड़ कर लें। अब आप 2 टुकड़े अदरक के लें। सबसे पहले अदरक को धोकर छील लें। अब छोटे छोटे पीस कर लें। अदरक हमें सर्दी, खांसी, सिर दर्द, जुकाम, बुखार हर टाइप से राहत दिलाती है, क्योंकि अदरक के अंदर विटामिन सी, कैल्शियम, फास्फोरस, आयरन, जिंक, कॉपर, मैग्नीशियम जैसे कई पोषक तत्व पाए जाते हैं। अदरक वायरस तथा बैक्टीरिया से लड़ने में हमारी बहुत ज़्यादा सहायता करती है। अगर हम अदरक का रेगुलर यूज करते हैं तो यह हमें गले के संक्रमण से राहत दिलाती है। आइए अब जानते हैं यह नुस्खा आपको कैसे तैयार करना है। सबसे पहले गैस पर आप एक पतीला रखें। अगर आप इसे एक दिन के लिए बनाएं तो 1.5 कप पानी लें। यदि आप इसे एक सप्ताह के लिए बना रहे हैं तो कम से कम 1.5 लीटर पानी लें। अब तेज पत्ता धोकर पानी में डालें। जब पानी में उबाल आ जाए तो उसमें अदरक जो आपने काट कर रखी है डाल दें। अब एक उबाल आने पर गैस धीरे कर दें और 7 लौंग डाल दें। लौंग में भी एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो आपको इन्फेक्शन से बचाते हैं। जब ये रेमेडी बनकर तैयार होगी तब सारे इंग्रेडिएंट तली में बैठ जाएंगे। अब इसे नॉर्मल टेम्परेचर तक ठंडा कर लें। उसके बाद आप इसे छानकर एकदम साफ सुथरे जार में डालें। अब आप इसमें स्वादानुसार शहद डाल सकते हैं। अगर आपको शुगर है तो आप शहद को स्किप भी कर सकते हैं। जब भी आपको इसे लेना हो, हल्के गुनगुने पानी से लें। बड़ों के लिए तैयार रेमेडी की 2 चम्मच लें और छोटों के लिए 1 चम्मच लें। आप इसे बिल्कुल भी बाहर न रखें। इसे आप गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। आप इसे बाहर रखने की बजाय फ्रिज में रखें। आइए अब जानते हैं यह आपको कैसे लेना है। 1 कप हल्का गुनगुना पानी में 1 या 2 चम्मच काढ़े की डालें। अब आप उसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं, क्योंकि यह भी हमें इन्फेक्शन से बचाता है। फ्रेंड्स, आप यह नुस्खा ज़रूर यूज करें, क्योंकि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अगर अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। बाय बाय, टेक केयर।